नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम द्राक्षारिष्ट के बारे में चर्चा करेंगे। द्राक्षारिष्ट भूख बढ़ाता है, दस्त साफ लाता है, कब्जियत को दूर करता है, ताकत पैदा करता है तथा नींद लाता है, थकावट को दूर करता है, दिल और दिमाग में ताजगी पैदा करता है तथा शरीर के प्रत्येक अंग को ताकत देता है। कफ, खांसी, सर्दी, जुकाम, हरारत, कमजोरी, क्षय, बेहोशी आदि रोगों में सर्दियां लाभ करता है द्राक्षारिष्ट। जिनके फेफड़े कमजोर हों, कफ, खांसी हमेशा ही रहती हो, उन लोगों के लिए यह बहुत गुण करने वाला है। इसके अतिरिक्त कुक्कर खांसी, उरक्षत, अर्श, ग्रहिणी, रक्तपित्त, रक्त प्रदर, नक्सीर, अरुचि आदि रोगों में भी इसके उपयोग से बहुत लाभ होता है। राज्य क्षमा की खांसी में खांसी का वेग विशेष बढ़ जाए, रोगी कमजोर और शिथिल हो गया हो, फेफड़े दूषित हो गए हों, ज्वर का ताप 100 से 104 तक पहुंच जाता हो, कफ की वृद्धि, अग्निमांद आदि उपद्रव होने पर द्राक्षारिष्ट के सेवन से बहुत शीघ्र लाभ होता है, क्योंकि इससे बढ़ा हुआ कफ कम होकर खांसी कम हो जाती है और रोगी को कुछ बल भी मिल जाता है। साथ ही भूख भी लगने लगती है और रोगी अपने को निरोग होता हुआ अनुभव करने लगता है। इस अरिष्ट के साथ स्वर्ण बसंत मालती, च्यवनप्राशावलेह, शीतोपलादि चूर्ण आदि दवाओं का भी उपयोग करने से विशेष लाभ होता है। किसी भी कारण से शरीर में निर्बलता आ गई हो अथवा शरीर भारी मालूम पड़ना, कोई भी काम करने की इच्छा न होना, मन में अनुत्साह, भूख नहीं लगना, अन्न में अरुचि, दस्त, कब्ज आदि उपद्रव होने पर इसके सेवन से बहुत लाभ होता है। कभी कभी स्त्रियों को रजोधर्म के समय अथवा बच्चा पैदा होने के बाद खून अधिक मात्रा में निकलने लगता है, जिससे शारीरिक कांति नष्ट हो जाती है, स्त्री दुर्बल हो जाती है, उठने बैठने में असमर्थ हो जाती है, स्त्री का स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है, कोई भी बात अच्छी न लगना, अपनी जिंदगी से हताश हो जाना, खाने की इच्छा न होना, पेट में वायु भरा रहना, पेट भारी मालूम पड़ना, अन्न में अरुचि आदि उपद्रव हो जाते हैं। ऐसी दशा में प्रवाल चंद्रपुटी और मधुकादावलेह के साथ द्राक्षारिष्ट का सेवन करना बहुत लाभदायक है। द्राक्षारिष्ट, मुनक्का, दालचीनी, गाय के फूल, गुड़, इलायची, तेजपात, नागकेसर, त्रिअंगू के फूल, मिर्च, पीपल, बायबिड़ंग आदि के मिश्रण से संधान विधि से बनाया जाता है। द्राक्षारिष्ट 10 से 20 ml तक बराबर जल के साथ मिलाकर दिन में सुबह शाम देने से अत्यंत लाभ करता है। द्राक्षारिष्ट बैद्यनाथ, डाबर, मुल्तानी आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।